हेलो मेरे फार्मासिस्ट, कैसे आप सब। मैं हूँ शिवम चतुर्वेदी। वेलकम बैक टू फार्मेसी। तो जो पहले ये चैनल पे नए आए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लो। बिकॉज यहाँ पर हम फार्मेसी के रिलेटेड बहुत सारे वीडियोस लाते रहते हैं, रिलेटेड प्रिपरेशंस। और आज हमने कुछ नया टॉपिक लाया है जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है एड्रेस करना। जो अभी एक ट्रेजेडी हुई है, कफ सिरप की ट्रेजेडी, उसको यहाँ पर कंसर्न में लाना इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। एंड आज एज अ फार्मासिस्ट हम क्या कर सकते हैं वो भी जानेंगे। तो चलिए वीडियो में बढ़ते हैं। ओके। सो हम पहले समझेंगे कि इंसिडेंट क्या हुआ था। जिनको नहीं पता है, हालांकि बहुत लोगों को ये खबर पहुंच गई है, बट फिर भी जिनको अभी तक नहीं पता है कि ये ट्रेजेडी क्या हुई, क्या और क्या है, तो उनके लिए थोड़ा सा मैं यहाँ पर ब्रीफ में बता देता हूँ। तो हुआ ये है कि एक डॉक्टर ने अपने पेशेंट को सिरप प्रिस्क्राइब की, यानी से लेने को कहा। एज ऑलवेज पेशेंट जो है वो सिरप लिया, लेकिन यहाँ पर जान बचने के बावजूद यहाँ पर जान चली जा रही है पेशेंट। समझे आप। तो क्या हुआ कि जो एक सिरप है जिसका नाम है कोल्ड रिफ, तो ये पब्लिकली अभी अवेलेबल है, तो इसलिए मैं इसे छुपा भी नहीं रहा हूँ। तो कोल्ड रिफ सिरप है, ये डॉक्टर ने प्रिस्क्राइब की आई गेस गवर्नमेंट हॉस्पिटल्स में, जो कि मध्य प्रदेश एंड राजस्थान में। उसकी वजह से यहाँ पर 17 बच्चों की डेथ हुई है एज ऑफ 7 अक्टूबर के डाटा पे। ठीक है। मेन रीजन फाइंड आउट किया तो बहुत सारे स्पेकुलेशंस हुए, बहुत सारे डिबेट्स हुई, लेकिन अभी तक जो स्टडी हुई है से ये पता चला है कि एक केमिकल है जिसका नाम है डाइथिलीन ग्लाइकॉल। ठीक है। और ये एक टॉक्सिक मटेरियल है जो कि आपके किडनी वगैरह को डैमेज कर सकता है। इसके बारे में हम पढ़ेंगे। और क्या ये पहली बार है? जी नहीं, ये पहले भी हो चुकी है। तो ये अभी तक क्यों नहीं रुक रही है, यही पर्सपेक्टिव हम अभी आने वाली वीडियो में जानेंगे। और हमारा रोल क्या होगा ये भी समझें। तो मैंने जैसे कि कहा कि ये पहली बार नहीं है, पहले भी हो चुका है। जो पास्ट केसेस है यहाँ पर आप देख सकते हैं। 2022 में गैम्बिया में कितने बच्चों की मौत हुई? 66। इंडोनेशिया में 200। उज्बेकिस्तान, कैमरून। तो ये ऑलमोस्ट हर साल रिपीट होते जा रहा है। व्हाई इट इज हैपनिंग? कोई कुछ कर क्यों नहीं रहा है? क्या प्रॉब्लम है? आई डोंट नो। है ना, ये हम सोचते हैं कि भाई क्या प्रॉब्लम है, बट जब तक ये अपने आप पे नहीं आएगी तब तक हम इसे ऐसे ही एक इंसिडेंट लेके इग्नोर करते रहेंगे। बट सम सोचिए जिसके वहां पर बच्चों की डेथ हुई है, वो फैमिली में क्या होता होगा, राइट। ओके। सो अंडरस्टैंडिंग दी डाइथिलीन ग्लाइकोल, अब ये है क्या? मतलब आप बोल रहे हो डाइथिलीन डाइथिलीन ग्लाइकोल, ये है क्या? तो इज बेसिकली एन इंडस्ट्रियल सॉल्वेंट जो कि पेंट्स और एंटी फ्रीज ब्रेक फ्लूइड्स वगैरह में यूज होते हैं। मतलब आप समझ रहे हैं कहाँ वो यूज हो रही है। और ये टॉक्सिक है, जैसे कि मैंने बोला कि किडनी फेलियर और न्यूरोलॉजिकल डैमेज, यानी कि डायरेक्ट ब्रेन पे यहाँ पर असर दिखा सकता है। तो ये जो है ये इसका कुछ केमिकल स्ट्रक्चर है यहाँ पर, जो फार्मासिस्ट है उनके लिए और जो जनरल लोग हैं वो भी समझ सकते हैं। तो सोचिए ये पेंट वगैरह में यूज होने वाला केमिकल दवाई में आ गई, जो कि एक आम आदमी खा रहा है। तो सोचिए कितना बड़ा दिक्कत की बात ना हो। हम समझेंगे कि आखिरकार ये डाइथिलीन ग्लाइकॉल आ क्यों रहा है। क्या कोई इसे जानबूझ के डाल रहा है या गलती से हो गया, कैसे, क्या तो समझते हैं। ठीक है। तो देखिए एक ऑप्शन, एक रीजन हो सकता है सब्स्टिट्यूशन। तो जो मैन्युफैक्चरर्स हैं वो डीईजी यूज कर लेते हैं एज ए चीपर ऑल्टरनेटिव टू प्रोपाइलिन ग्लाइकोल। सोचिए कितनी खराब बात है ये। आप पैसे के लिए किसी की जान भी दांव पे लगा सकते। सो वन ऑफ द रीजन। ओके। देन लैक ऑफ टेस्टिंग, ऑब्वियसली इंडिया में जो है इतना स्ट्रिक्टनेस नहीं है, आप सभी को पता है। सो इनएडुकेट क्वालिटी कंट्रोल एंड टेस्टिंग प्रोसीजर्स। बनाया दवाई, टेस्ट वेस्ट ऐसे ही कर दिया आंख बंद करके, सेंड इट आउट, जाने दो, जो होगा वो देखेंगे। पैसे के लिए, पैसे। ओके। ठीक है। देन रेगुलेटरी ओवरसाइट, पीक एनफोर्समेंट ऑफ मैन्युफैक्चरिंग स्टैंडर्ड्स, जो कि मैंने बोला यहाँ पर इंडिया में जो रेगुलेटरी अथॉरिटीज है थोड़ा सा वीक एनफोर्समेंट है वहाँ। सो दीज आर द पॉसिबल रीजंस। नाउ मेजर्स टू प्रिवेंट द फ्यूचर इंसिडेंट्स। तो एट गवर्नमेंट लेवल हम ये बात करेंगे कि जो रेगुलेशन है उसको स्ट्रेंथन कीजिए। आप केवल और केवल
बुक पे लिख देंगे या कोई गैसेट ऑफिशियली दे देंगे, तो इट डजंट मीन कि सारी चीजें वैसे ही चलेगी। सो देयर शुड बी अ प्रॉपर रेगुलेशन, देन इंक्रीज द इंस्पेक्शंस, राइट। जितना आप चेकिंग करेंगे, जो गवर्नमेंट ऑफिसर्स है वो आएंगे, वो प्लांट को इंस्पेक्ट करेंगे, देन वी कैन ओवरकम दिस। देन ऑब्वियसली पब्लिक अवेयरनेस की what are the cases which had happened earlier, ये सभी एक awareness हुई ना, तो then public will get aware, right? Now as a pharmacist, what we can do is source the meds from reputable manufacturer, it's like vigilance। तो जो हम मेडिकेशन वगैरह, जो मेडिसिन हम ला रहे हैं, तो एक रेपुटेबल मैन्युफैक्चरर से होना चाहिए, जो बड़ी बड़ी कंपनी है। यहाँ पर आप पैसे के लिए छोटी छोटी कंपनियों से दवाई मत मंगाइए, ये कहना चाह रहा हूँ। सेकेंड इज एजुकेशन, राइट। सो इन्फॉर्म पेशेंट ऑफ रिस्क। सो जब भी आप कोई भी मेडिसिन दे रहे हैं तो उनको भी अवेयर कीजिए, एक वही पॉइंट होगा, ठीक है। देन रिपोर्टिंग। सो एज अ फार्मासिस्ट वी हैव टू रिपोर्ट सच एडवर्स रिएक्शन प्रॉम्प्टली। इट्स वेरी इंपॉर्टेंट, प्रॉम्प्टली। ऐसे नहीं कि हाँ कर लेंगे कल परसों नरसों, नहीं। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट। सो गवर्नमेंट लेवल और फार्मासिस्ट लेवल के बारे में हम समझ रहे हैं, ठीक है। नाउ सो यहाँ तक वीडियो था, लेकिन ये केस जो है बहुत ही दुखदाई था, एंड आई शुड नॉट रिपीट। सो जो हमने समझा कि हम पर्सनल लेवल पे क्या कर सकते हैं, मेन चीज इज अवेयरनेस। एंड सेकंड, जो गवर्नमेंट को करना चाहिए वो स्ट्रेंथनिंग ऑफ द लॉस, डेफिनेटली, राइट। सो आई होप कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा। मैंने इसके लिए बनाया बिकॉज इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि लोगों को समझे, ठीक है। इट्स वेरी ऑफ द टॉपिक, यूजुअली मैं ऐसे वीडियो नहीं बनाता, बट फिर भी मेरा मन किया कि मैं बनाऊं, बिकॉज माइट भी जिसको नहीं पता है ये वीडियो देख के उसे मालूम पड़ जाएगा, ठीक है। कोई भी रूरल एरिया, अर्बन एरिया, रिलेटेड भी कोई भी एरिया हो, जिसको नहीं पता हो अभी तक कि ऐसे इंसिडेंट पहले भी हो चुके हैं, ये फर्स्ट टाइम नहीं। क्या होता है ना, जब हम सोचते हैं अच्छा पहली बार है ना, ठीक है, लेकिन बार बार वही चीज हो रही है, सोचिए कितना वो इम्पोर्टेंट बन जा रहा है, ठीक है। सो आई होप सो आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अगर वीडियो अच्छा लगा तो शेयर कीजिए, ताकि ये इंफॉर्मेशन बहुत लोगों के पास पहुंचे। एंड इसी के साथ शिवम चतुर्वेदी साइनिंग ऑफ। मिलूंगा नेक्स्ट वीडियो में। बाय बाय, टेक केयर। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ठीक है। बाय बाय।